हटिया से रेलवे स्टेशन से रोड की प्लेस आज देखो भाषा पर फेसबुक पर चल रही तो सरकार बहुत बोलती है ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। देख ना फोटो सब अभी रहता आराम आराम से इसी के लिए चल लाइव दिखा दिए सबका। खाली खाली छेबे करो चार्जर चल चला रेलवे स्टेशन का रोड पूरा स्टेशन पूरा लेना है चाहे छोड़ गए पूरा लेना है। सूती रोड से कल मारा ठीक है पकड़ी लो तो वो आले सुबह सुबह पकड़ी लो 8 तारीख आइए दोस्तों आप देखते हैं रेलवे स्टेशन तक का रोड। ये था हजडिया वाला रोड, अब रेलवे स्टेशन का रोड देखते हैं।
आ गए आप रेलवे स्टेशन।